अजमेर में हुई लगातार बारिश के कारण कई इलाकों में मकानों की स्थिति खराब हो गई है और अजमेर में लगातार तीसरे दिन जर्जर मकान का हिस्सा धराशायी हो गया। शहर के लौंगिया इलाके में स्थित पहाड़ पर कमजोर नींव के चलते मकान का एक हिस्सा नीचे गिर गया। हालांकि गनीमत रही कि समय रहते संतोष के परिवार ने मकान खाली कर दिया था, जिसके चलते एक बड़ा हादसा होने से टल गया। मामले की सूचना के बाद भी फिलहाल मौके पर प्रशासन व नगर निगम के कर्मचारी पहुंचे हैं और मलबे को हटाने के साथ ही व्यवस्था को सुचारू करने का प्रयास किया जा रहा है। मकान का बाकी हिस्सा भी गिरने की कगार पर है। ऐसे में लोगों का कहना है कि जल्द प्रशासन पहुंचकर बचे हुए हिस्से को भी ढाहे, जिससे कि और कोई हादसा ना हो सके। इस मामले में आज जिला कलेक्टर ने सभी अधिकारियों को निर्देशित किया कि वह जर्जर व जिस हालतों में पड़े मकानों का सर्वे कर उन्हें गिराने का काम करें और इसकी रिपोर्ट बनाकर कलेक्टर कार्यालय को शो करें और वह इसके साथ ही शहर के पहाड़ी इलाकों में अतिक्रमण कर कमजोर मकान बनाने वालों पर भी कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। ये वर्षा जनित जो भी आपदाएं हो रही हैं, दुर्घटनाएं हो रही हैं, उसके ऊपर हमने सभी अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि वो इनके ऊपर नज़र रखें और जो जर्जर मकान हैं उनको चिन्हित करके गिराने की कार्रवाई करने के लिए भी हमने नगर निगम को कहा है। और जो DDR लोकल बॉडीज़ हैं उनको उपनिदेशक को भी हमने निर्देशित किया है कि सभी नगर पालिकाओं को उनसे सूची मांगे कि उन्होंने कितनी जर्जर मकानों का चिन्हीकरण कर लिया और कितनी मकानों को ध्वस्त किया है और इसमें किसी भी तरह की कोई लापरवाही नहीं बरते, तो कि जनहानि या जो धन हानि होने से अगर लोगों को बचाया जा सकता है तो उसके लिए ठोस कार्रवाई करने के लिए निर्देशित किया। बिल्कुल, हमने आज ADA और नगर निगम को संयुक्त टीम बना करके उनको निर्देशित किया है कि जहां भी अवैध निर्माण हो रहे हैं उनको चिन्हित करें, उनको नोटिस जारी करें और उनको रोकने के लिए जो भी कार्रवाई हो सकती है विधि सम्मत करें।